लेट्स माइक पोइट्री। नमस्कार साथियों, लेट्स माइक पोइट्री में आप सभी का स्वागत है। मैं सुमनजीत कौर प्रस्तुत हूँ आप सभी के समक्ष अपनी कुछ कविताओं के संग। मेरी पहली कविता का शीर्षक है कलम। रोज कलम उठती है, शब्दों को समेट दिल की बात कहती है। रोज कलम उठती है, शब्दों को समेट दिल की बात कहती है, मगर एक टीस है जो दिल के कोने में दबी सी रहती है। मगर एक टीस है जो दिल के कोने में दबी सी रहती है। बात हो शिकवों की तो वो अल्फाज छुपा लेती है। बात हो शिकवों की तो वो अल्फाज छुपा लेती है। ए जिंदगी इस तरह से ये तुझसे मोहब्बत निभा लेती है। ए जिंदगी इस तरह से ये तुझसे मोहब्बत निभा लेती है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है दरीचा। पैबंदों से ढकी है उम्र की दीवानगी। पैबंदों से ख्वाहिशों को। बंद होते हैं दर तकदीर के, पर कभी कभी उम्मीदें झांक लेती हैं दरीचों से। खुशगवार होती हैं सांसें और मिट जाती है उदासी मुस्कुराहटों की। जब ढीली हो जाती है एक आध सलाख बरसों से बंधी जंजीरों की। मेरी अगली कविता का शीर्षक है लम्हों की कतरन। मसल दो बीते लम्हों की आदत है उनकी ख्वामखा परेशान करने की। जिंदगी के इम्तिहान से गुरेज करने की और बेवक्त सवालात करने की। इन कतरनों को जोड़कर बांध लो कानों पर कि शोर खत्म हो जाए। फिर तवज्जो ही न मिले उनके कसमसाने को। मेरी अगली कविता का शीर्षक है निशानियां ज़मीर की। कितनी ही कहानियां हैं जो मिली नहीं। कितनी ही किताबें हैं जो बिकी नहीं। कितना ही दम निकला एहसासों का। कितनी ही परेशानियां हैं जो सुलझी नहीं। देह है तो होगी प्यास उदर की। कितनी ही रोटियां हैं जो गले से उतरी नहीं। फर्क कुछ तो जरूर था एक दूसरे की हैसियत में। वरना कितनी ही निशानियां थी ज़मीर की, जो एक की दिखी नहीं और दूजे की मिटी नहीं। इसी तरीके की कविताओं से जुड़ने के लिए आप सभी जुड़े रहिए हम सभी के साथ लेट्स माइक पोइट्री सेक्शन में। धन्यवाद। आप सुन रहे थे लेट्स माइक मॉडर्न रेडियो। फॉलो कीजिए हमें हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। It's time for news. It's time for Modern Radio. Presenting the first radio news app, Let's Mic. Let's Mic, a news-based app on your phone where you get to watch and listen news, talk shows, interviews, radio show podcasts. On Let's Mic, you get all relevant information of TV, print, radio, podcast, and digital. Let's Mic talks about every segment of life.